हमारे चैनल आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एसएससी सीजीएल 2022 में कितनी परसेंटेज अलाउड है डेस्ट में। जी हाँ, जैसा कि हम सब जानते हैं कि डेस्ट जो है इस बार कंपलसरी है फॉर ऑल पोस्ट। तो आज की वीडियो में हम यही सारे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे और मैं आपको एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव बताने की कोशिश करूंगा कि जिससे आपकी डेस्ट की तैयारी अच्छे से हो पाए। तो चलिए शुरू करते हैं और वीडियो को आप प्लीज़ पूरा देखिएगा और अपने सारे डाउट्स मैं आपके इस वीडियो में आज का क्लियर करने की कोशिश करूंगा, जो भी हैं डेस्ट के रिगार्डिंग आपके डाउट। तो चलिए शुरू करते हैं। अब डेस्ट का जो मॉड्यूल है आपका, अब लोग पूछ रहे हैं कि कितनी परसेंटेज एरर अलाउड होगी डेस्ट में। जी हाँ, वो है इसमें देखिए लिखा हुआ है पॉइंट नंबर 16 सीजीएल नोटिफिकेशन में आप देखेंगे तो उसमें क्लियर कट लिखा हुआ है मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ एरर्स अलाउड दैट इज मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड्स इन मॉड्यूल 2 ऑफ सेक्शन 3 ऑफ पेपर 1 ऑफ टीयर 2 एग्जामिनेशन दैट इज डेस्ट आर एज फॉलोज। मतलब क्या है कि यूआर की जो है 20% जो आपकी एरर अलाउड है, वहीं ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की 25% और अदर कैटेगरीज चाहे वो एससी हो चाहे वो एसटी हो उनकी है आपकी 30%। और आपके एक्स सर्विसमैन हो गए, आपके ओएच हो गए, आपके वीएच हो गए, आपके एचएच हो गए, इन सब की 30% मिस्टेक्स अलाउड है। तो गाइज, तो ये तो हो गई एरर की बात। अब हम आगे जानते हैं कि कितने मिनट्स का होगा आपका जो डेस्ट का एग्जाम है। अब ये देखिए, ये 2 पार्ट है, ये पेपर 3 है, नहीं सॉरी, ये 2 पार्ट है और इसमें आप ये देखिए सेक्शन 2 में, सेक्शन 3 में मॉड्यूल 2 उसका है आपका डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट मॉड्यूल। तो इसमें लिखा है 1 डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट 15 मिनट्स फॉर ईच कैंडिडेट। जी हाँ, 15 मिनट का आपका डेस्ट का एग्जाम होगा। 15 मिनट का डेस्ट का एग्जाम। तो आपका क्या अभी तक क्या क्या क्लियर हो गया, कितनी परसेंटेज एरर अलाउड है, क्या टाइमिंग्स रहेंगी आपके डेस्ट की, या फिर कितने टाइम पीरियड का आपका डेस्ट होगा। अब आगे जानते हैं कि कितने की डिप्रेशंस का होगा आपका डेस्ट। जी हाँ, ये देखिए अगर आप 13 पॉइंट नंबर पे जाएंगे तो इसमें लिखा है मॉड्यूल 2 सेक्शन 3 ऑफ पेपर 1 दैट इज स्पीड एंट्री टेस्ट। इसमें लिखा है मॉड्यूल 2 ऑफ सेक्शन 3 ऑफ पेपर 1 will include conducting of a data entry speed test for a duration of 15 minutes। जी हाँ, 15 मिनट्स जो कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया वही वापस से रिपीट हो रहा है। और उसके बाद 13.8.11.2 में लिखा है द डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट स्किल टेस्ट विल बी कंडक्टेड फॉर अ पैसेज ऑफ अबाउट 2000 की डेपरेशंस फॉर और ड्यूरेशन ऑफ 15 मिनट्स। जी हाँ, 15 मिनट्स तो होगा और कितने की डिप्रेशन होंगे, 2000 की डिप्रेशन। डिटेल इंस्ट्रक्शन रिगार्डिंग स्किल टेस्ट विल बी प्रोवाइडेड बाय द रीजनल ऑफिसेज ऑफ द कमीशन। इंफॉर्मेशन अबाउट इवेल्युएशन ऑफ डेस्ट या फिर स्पीड टेस्ट आर अवेलेबल ऑन द कमीशन वेबसाइट ऑन सो एंड सो लिंक। मतलब क्या है, जो आपका स्किल टेस्ट का जो एरर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है वो आपके इस वाले लिंक पे कैंडिडेट्स कॉर्नर के अंडर आपको मिल जाएगा, वहां जाके देख सकते हैं। और आपका जो 2000 की डिप्रेशन कितना होता है, ये एवरेज मान के चलिए 27 वर्ड पर मिनट। जी हाँ, 27 वर्ड पर मिनट के करीब का होगा। और अगर हम वर्ड माने कितने वर्ड होंगे, 27, देखिए एक 27 वर्ड पर मिनट होगा इंटू 15। तो अब 15 क्यों, क्योंकि 15 मिनट्स का ही आपका हो रहा है आपका पेपर। तो ये 5 3 105 हो गया, ये 105 इंटू आपका 3, आपका 300 प्लस वर्ड्स के करीब होगा। अब ये तो हो गए आपके कि वर्ड लिमिट की बात। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि कई लोग अभी भी डाउट में है कि क्या डेस्ट कंपलसरी है, तो हाँ, ये देखिए लिखा है डेस्ट विल बी मैंडेटरी फॉर ऑल द पोस्ट हाउएवर इट बी क्वालिफाइंग इन नेचर। पॉइंट नंबर 13.8.11.3, इस वाले पॉइंट में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाने चाहिए कि एसएससी ने अपने ऑफिशियली क्लियरिफाई कर दिया कि डेस्ट जो है मैंडेटरी है। तो गाइज ये होता है, इससे हमें पता चलता है कि टाइपिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। अब हम डिस्कस करते हैं कि टाइपिंग प्रैक्टिस कौन सी बुक से करनी है। अब जिन लोगों को ये डाउट है कि टाइपिंग कौन से सॉफ्टवेयर से प्रैक्टिस करनी है, तो ये देखिए टाइपिंग बाबा, आप टाइप कीजिए और आपको गूगल पे पहले ही नज़र आ जाएगा टाइपिंग बाबा। तो आपको इस पर क्लिक करना है, टाइपिंग बाबा पे। इस पर मैं आपको एक मॉड्यूल क्लियर कट बता देता हूँ कि कैसे होगा आपका टाइपिंग। अब ये देखिए, इस पर आके आप टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक कीजिएगा। तो जब आप टाइपिंग पे क्लिक करेंगे तो आपके ऐसे कुछ आ जाएंगे, हिंदी टाइपिंग टेस्ट, हिंदी टाइपिंग टेस्ट 4, हिंदी टाइपिंग टेस्ट मंगल, मराठी टाइपिंग टेस्ट, इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट और पंजाबी टाइपिंग टेस्ट। मैं आपको यहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट का एक प्रोटोटाइप दिखाता हूँ कि कैसे क्लियर कट होगा। अब जब आपने टाइपिंग टेस्ट पे क्लियर कट कर दिया तो इसमें अभी आप वांट टू टाइप इन मोबाइल,
इसमें आप अगर कंप्यूटर पे कर रहे हैं तो कर सकते हैं, और अगर नहीं मोबाइल पे कर रहे हैं तो आप डाउनलोड ऐप कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको ये सारा मेरा नाम आ गया देखिए, और आपका टाइमिंग पैसेज, अब हम इसमें टाइम डाल सकते हैं 15 मिनट का, और उसके बाद सेलेक्ट पैराग्राफ आप डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं, और रैंडम वर्ड्स आप कर सकते हैं, और उसके बाद आप कोई सी भी जितनी है द मिजरी ऑफ बूट्स, व्हाट्स रॉन्ग विद द वर्ल्ड, ये सारा आप कर सकते हैं। और सेट वर्ड लिमिट आप इनेबल कर सकते हैं, डिसेबल बैक स्पेस अलाउड होता है, हाईलाइट एंड स्क्रोल ये सब आप चाहें तो कर सकते हैं, नहीं कर सकते। फिर उसके बाद स्टार्ट इन एग्जाम मोड आप कीजिए, और आपका कुछ इस प्रकार से टाइपिंग टेस्ट चालू हो जाएगा। और ये एग्जैक्टली सेम फॉर्मूला आपका जो सेम जो है फॉर्मेट आपका एसएससी भी फॉलो करते हैं, जिसमें ऊपर आपकी ये सब चल रहा होता है टाइपिंग पैसेज का कंटेक्स्ट, और उसके बाद एंड में चल रहा होता है आपका, आपको जहाँ लिखना होता है। तो गाइज ये तो हो गई कि कौन से टाइपिंग पैसे सॉफ्टवेयर से या फिर कौन से टाइपिंग साइट पे जाके आपको प्रैक्टिस करना है, जिससे आप अच्छे से टाइप कर पाएँ। तो ये था आज का वीडियो, जिसमें मैंने आपके टाइपिंग के रिगार्डिंग जितने भी डाउट्स हैं क्लियर कट करने की कोशिश की है, और ये भी बताया कि किससे आप अच्छे से टाइपिंग कर पाएंगे। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही कंटेंट देखने के लिए। ये था आज का वीडियो, थैंक यू फॉर वॉचिंग।